हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे डिश वॉशर के बारे में। तो जैसे कि आपको पता ही है कि पहले के समय में जो है टीवी होना या तो फ्रीज़ होना, और टीवी में भी जो है वाइड स्क्रीन टीवी बड़ा वाला 50 इंच के ऊपर का टीवी होना, फिर डबल डोर फ्रीज़ होना, और जो है अपना वॉशिंग मशीन होना, या तो फिर फुली ऑटोमेटिक जो वॉशिंग मशीन रहता है फ्रंट डोर वाला वो होना, या तो फिर माइक्रोवेव ओवन होना, और जूसर होना, मिक्सर होना, एक एडवांस टेक्नोलॉजी वाला है तो महंगा वाला, और उसके बाद में जो है वैक्यूम क्लीनर होना। वो सभी चीज़ें जो है लग्जरी माना जाता था। तो आज के समय में जो है डिश वॉशर एक टाइप की लग्जरी है, बट फिर भी बहुत लोग जो है इंडिया के अंदर ये यूज़ करते हैं, जबकि फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर जो है आपने बहुत सारे हॉलीवुड मूवीज़ देखे होंगे। तो डिश वॉशर, फ्रंट डोर वॉशिंग मशीन बहुत टाइम से ये लोग यूज़ कर रहे हैं, वैक्यूम क्लीनर, बड़े बड़े फ्रीज़। तो इंडिया का जो है ओवरऑल लिविंग स्टैंडर्ड और अर्निंग जो है लोगों की वो बहुत बड़ी है। पॉवर्टी भी है बट ये भी है। तो आपको बहुत सारे मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास के पास जो है ये सब टाइप की चीज़ें आपको मिल जाएगी। तो ये इतनी लग्जरी नहीं माना जाता है। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कुछ मॉडल्स। तो यहाँ पे आप इसको परचेज़ कर सकते हैं लोकल शॉपिंग मॉल से या तो कोई स्टोर से, अदरवाइज़ आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो फ्लिपकार्ट के अंदर जो है आपको कुछ ज़्यादा मॉडल मिलेंगे अच्छे वाले कंपेयर टू अमेज़ोन। तो इसके अंदर जो है जैसे अपने टीवी होता है, मोबाइल होता है, उसमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है, बट इसमें इतना कुछ ज़्यादा होता नहीं है। आप नंबर ऑफ़ प्लेट्स कितनी आप वॉश करना चाहते हैं उसके बेसिस पे जो है इसके अंदर प्राइसिंग या तो मॉडल्स आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 11 to 12 प्लेट सेटिंग्स। तो इसके अंदर बहुत ही कम मॉडल है। पता नहीं अमेज़ोन जो है उसके पास मोबाइल के अंदर, फ्रीज़, टीवी सभी के अंदर जो है मॉडल्स कम रहते हैं कंपेयर टू फ्लिपकार्ट। तो यहाँ पे जो है आप फ्लिपकार्ट के अंदर अलग अलग मॉडल्स को देख सकते हैं। और अभी भी जैसे आप देख सकते हैं कि ये इतने ज़्यादा नहीं बिक रहे हैं, क्योंकि ये अभी थोड़ा सा लग्जरी तो है, सब लोग यूज़ नहीं करते। बट जो लोग जो है एक बार विदेश जाके आए हैं या तो विदेश में रहते हैं कुछ समय के लिए, या तो वो परमानेंटली रहते हैं, बट उसका कुछ फैमिली का पार्ट जो है उसके पेरेंट्स इंडिया में रहते हैं, तो वो जनरली जब भी आते हैं इंडिया में तो डिश वॉशर अपने घर वालों को दे देते हैं, जिससे कि उनको जो है कोई ज़्यादा परेशानी ना हो या तो कोई मेड पे डिपेंड रहना ना पड़े। और जब भी मन चाहा तो ये डिश वॉशर जो है उसको यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली इसके अंदर भी पानी लगता है, तो वॉशिंग मशीन और डिश वॉशर जो है अगर आपके वहाँ पे पानी का शॉर्टेज है तो ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए। तो यहाँ पे मैंने 3 मॉडल जो है वो सॉर्ट आउट करके रखे हैं। तो IFB जो है इसके जो है माइक्रोवेव ओवन बहुत ही बढ़िया आते हैं और बहुत ही स्टैंडर्ड कंपनी है, इसको आप ज़रूर से ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 12 प्लेट सेटिंग है इसके अंदर। और यहाँ पे देख सकते हैं स्मॉल हाउस होल्ड के लिए, 1 और 2 मेंबर के लिए। और यहाँ पे अलग अलग इसके 8 वॉश प्रोग्राम है इसके अंदर, 2 ईयर की वारंटी है। उसके बाद बोश जो है वो भी बहुत ही पॉपुलर कंपनी है, तो इसके अंदर भी 12 प्लेस सेटिंग है, और ये भी छोटे फैमिली के लिए काम का है। 6 वॉश प्रोग्राम, इसमें भी 2 ईयर जो है वारंटी ऑन प्रोडक्ट, 10 ईयर वारंटी, रस्ट ऑन इनर ट्यूब। उसके अलावा यहाँ पे जो है सीमेंस, तो ये भी काफ़ी पॉपुलर है इंडिया के अंदर और विदेश में भी। तो ये भी जो है 1 और 2 लोगों की फैमिली के लिए जो है सफिशिएंट रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें इसमें आप रख के जो है डेली बेसिस पे अपनी चीज़ें को वॉश कर सकते हैं। मैंने पहली बार जो है डिश वॉशर, मेरा फ्रेंड जब US गया था तो वो एक होटल में रुका था, वहाँ पे उसने मुझे दिखाया था लाइव स्काइप पे कॉल करके कि देख मेरा डिश वॉशर ये ऐसा है करके। और मैं भी खुद जब ऑस्ट्रेलिया गया था घूमने के लिए, सिडनी हम एक होटल में रुके थे, वहाँ पे मैंने पहली बार इसको यूज़ किया था। तो ये काफ़ी इजी रहता है, और जितना हम सोचते हैं कि क्या होगा कैसा होगा, जैसे वॉशिंग मशीन आप यूज़ करते हैं तो आज के समय में वॉशिंग मशीन जो एक कॉमन सी चीज़ हो गई है, जैसे डिश वॉशर भी कॉमन सी चीज़ है, बट थोड़ा सा इंडिया में महंगा है। और अगर आप फ्रिज भी ले रहे हैं, टीवी भी ले रहे हैं, वॉशिंग मशीन भी ले रहे हैं, ओवन भी ले रहे हैं, और जूसर और मिक्सर भी ले रहे हैं, तो आपका बजट जो है बहुत बढ़ जाता है। तो ये थोड़ा सा एक एडिशनल उसमें बढ़ जाता है 30,000 40,000 का।
बट अगर आपके पास पैसे हैं और आप चाहते हैं थोड़ा सा अपने आप को फ्री रखना या तो मेड पे डिपेंड ना रहना, तो ये आप ज़रूर से परचेज़ करें। ओवरऑल ये आपको बहुत ही काम लगेगा। तो आई होप आपको जो है मैंने ये जो मॉडल्स सॉर्ट आउट किए हैं वो पसंद आएंगे। तो इसके लिंक्स जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, जिससे कि आप जो है आसानी से इसको रेफ़र कर सकें और इच्छा हो तो आप इसको परचेज़ भी कर सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चाहें तो आपका एक्सपीरियंस डिश वॉशर के साथ या आपका या तो आपके फ्रेंड फैमिली में किसी ने डिश वॉशर यूज़ किया हो तो वो एक्सपीरियंस आप कमेंट में शेयर कर सकते हैं। और अगर आप कहीं पे मॉल में जाके आपने इसका डेमो देखा हो तो भी आप उसका एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा था वो भी आप डिस्क्रिप्शन में शेयर कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू, गुड बाय, एन्जॉय योर लाइफ।